बहुत आया है इस बार इसका। ऐसे करेगा कंप्यूटर सीखना पड़ेगा कि हो जाए वहाँ जाते अगर आपको हो जाएगा यहाँ कुछ करना तो है ही अब हो जाएगा वहाँ जाते तो आपको कोर्स भी करके जाना पड़ेगा। इसका सर हाइड करने का ऑप्शन कंट्रोल प्लस कुछ करके जैसे कोई वर्ड है और उसको हाइड कर देना। आप पर डिपेंड है कि कहाँ एक्शन में करना है मान लीजिए। उसमें का हमको याद नहीं है कंट्रोल प्लस कुछ करके डी है डी। डी आप इसी सूट में आप दिखे कैसे है आप तो बने गए पूरा सही किए थे सर आप। ऐसे हमारे डी है कंट्रोल शिफ्ट के साथ और है किसी करती देखिए दोस्तों एनटीपीसी टाइपिंग एक्सपर्ट से मिलिए। देखिए सर हम ऊपर वाला भी लिख दिया कि 74 का स्पीड सब। हेलो दोस्तों देखिए इनका एक्यूरेसी भी कितना है सर 48 का स्पीड है सर। देखिए आप लोग एक्यूरेसी कैसे मेंटेन कीजिएगा इनसे थोड़ा कांटेक्ट कीजिए। ठीक है दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाय।